यदि आपको भी खर्राटे आते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। कौन कौन खर्राटे लेता है, हाथ उठाइए। देखिए सब लोगों को शर्म आ रही है, लेते सब होंगे। चलिए बात आई है तो कह ही दे। जिन लोगों को रात में खर्राटे आते हैं वो जो देसी गौ माता होती है जिसे गिर कहते हैं, जिनकी पूजा होती है जिस गौ माता की, उस गौ माता का घी गरम कर कर अगर रोज नाक में एक एक बूंद डालते हैं तो जो बहुत ज्यादा खर्राटे लेते हैं उनके खर्राटे